दोस्तों ये वीडियो डायरेक्ट मेरे ऑडियंस के लिए, देखिए मैं इसको दिखाएंगे आप लोगों को। देखिए आपका मोबाइल में अगर स्पीकर का आवाज़ कम होएगा ना, तो आवाज़ का मतलब स्पीकर वही गाना फाना प्ले कर रहे तो बिल्कुल आवाज़ कम हो रहा है, मतलब उसको आपका मोबाइल जब रिंग बज रहा है आवाज़ कम हो रहा है। तो इसको आवाज़ को कैसे आप लोग बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो मैं वही आप लोग को आज दिखाएंगे। देखिए सिंपल सा ट्रिक है, क्योंकि देखिए इसको देखिए ये तो मॉडल है, रेडमी का मॉडल है, रेडमी K20 Pro। चलिए मैं इसको मॉडल लेकर यहाँ पे देखिए रेडमी K20 Pro मॉडल है। तो इसमें देखिए आवाज़ बिल्कुल कम है स्पीकर का, ठीक है। तो आवाज़ बहुत सारे ऐसे मेरे पास काम भी आता है, तो मैं सोच रहा था एक तो वीडियो आप लोग के साथ शेयर किया जाए। आपका मोबाइल में अगर आवाज़ कम हो रहा है तो बिल्कुल आप लोग कैसे इसको बढ़ा सकते हैं, सिंपल सा ट्रिक है, ठीक है। तो वीडियो लास्ट तक देखिए, इसको देखिए आवाज़ को कैसे इसको आप लोग बढ़ा सकते हैं, ठीक है। मैं दिखा था आप लोग देखिए यहाँ पे पहले यूट्यूब को मैंने इसको ढूंढा था। यूट्यूब कहाँ है, यूट्यूब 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 मिल गया, ठीक है। तो चलिए इसको मैंने पहले इसको एक तो म्यूजिक प्ले करते हैं यहाँ पे। चलिए इसको देखिए मैंने NCS का म्यूजिक प्ले करेंगे, क्योंकि देखिए कॉपीराइट क्लेम मिल जाता है इसके लिए यूट्यूब में। देखिए देखिए इसको NCS लिखना होगा, हिंदी इंग्लिश हो गया NCS म्यूजिक आ गया। देखिए यहाँ पे देखिए तो कॉपीराइट क्लेम मिल जाता है, इसलिए म्यूजिक को प्ले करके आप लोगों को मैं दिखाता हूँ, ठीक है। तो देखिए स्पीकर का आवाज़ देखिए कितना कम है, देखिए मैं चलिए इसको प्ले करते हैं। तो देखिए आवाज़ देखिए गाइस, इसको स्पीकर का देखिए कितना आवाज़ कम हो रहा है। तो आवाज़ बिल्कुल आपका मोबाइल वगैरह ऐसे कम हो रहा है ना, तो बिल्कुल कैसे आप लोग इसको आवाज़ को बढ़ा सकते हैं, ठीक है। यही मैं आप लोग की इन्फॉर्मेशन देने के लिए छोटा सा एक वीडियो आप लोग के साथ शेयर करें, एकदम छोटा सा वीडियो आप लोग बिल्कुल लास्ट तक देखिए। तो देखिए इस आवाज़ को देखिए डायरेक्ट मेरे ऑडियंस के लिए, टेंशन भाई के लिए नहीं जो टेंशन में देख रहे हैं, ठीक है। लेकिन जो ऑडियंस के लिए आपका मोबाइल में आवाज़ कम है तो आप घर बैठकर इसको ठीक करिए, ठीक है। कोई दुकान का जाने के लिए ज़रूरत भी नहीं है। तो चलिए मैं इसको दिखाता हूँ यहाँ पे देखिए कैसे क्या करना पड़ेगा इसको, मतलब आवाज़ को बढ़ाने के लिए। आपके पास अगर सिंपल सा एक तो छोटा सा एक तो चिमटा, मतलब कुछ भी होगा छोटा सा, मान लीजिए छोटा सा पतला से कुछ भी हो। देखिए यहाँ पे देखिए इसको देखिए, ये देखिए देखिए आवाज़ बढ़ है, देखिए देखिए आवाज़ देखिए हल्का हल्का देखिए कितना बढ़ गया, देखिए देखिए आवाज़ देखिए। तो आवाज़ देखिए कैसे बढ़ रहा है, देखिए देखिए इसको आवाज़ को ऐसे आप लोग बढ़ा सकते हैं, ठीक है। सिंपल यहाँ पे देखिए मतलब डस्ट धूल वगैरह जाता है, इसलिए यहाँ पे एक मतलब अंदर में एक ना स्पीकर आगे एक पर्दा रहता है, तो इसीलिए उसके ऊपर धूल डस्ट वगैरह जाता है तो बिल्कुल ही दिक्कत आती है। तो इसलिए देखिए आवाज़ देखिए कितना बढ़ गया, देखिए यहाँ पे देखिए देखिए देखिए। तो देखिए आवाज़ देखिए फुल प्रॉपर्ली आवाज़ बढ़ गया, देखिए यहाँ पे देखिए। तो इसको देखिए आवाज़ को ऐसे आप लोग स्पीकर का प्रॉब्लम आ जाता है, मतलब आप दुकान के जाने का जरूरत नहीं है, घर बैठ के आप लोग ऐसे ठीक कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन आप लोग को देना चाहते थे, इसीलिए स्पीकर का प्रॉब्लम को साउंड अगर कम हो गया तो कैसे आप लोग इसको प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए वीडियो आप लोग साथ शेयर किया। देखिए देखिए ऐसे आप लोग क्लियर कर दीजिए, देखिए देखिए आवाज़ देखिए बिल्कुल, देखिए आवाज़ देखिए देखिए आवाज़ कितना बढ़ गया, देखिए। चलिए दूसरा म्यूजिक प्ले करते हैं। ये देखिए देखिए बेस वाला म्यूजिक प्ले किया, देखिए बिल्कुल देखिए, ये देखिए देखिए आवाज़ देखिए, आवाज़ देखिए कितना बढ़ गया, देखिए। तो मतलब अब आवाज़ अभी जितने में म्यूजिक प्ले किया जाए बिल्कुल ठीक आवाज़ सुनना गया, देखिए। दूसरा और एक म्यूजिक प्ले करते हैं यहाँ पे। तो ये देखिए देखिए आवाज़ देखिए बढ़ गया, देखिए। तो आवाज़ देखिए अभी प्रॉपर्ली क्लियर आपका मिल जाएगा। तो इसीलिए देखिए वीडियो आप लोग से थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन वीडियो शेयर किया गाइस। तो थैंक यू गाइस मेरे वीडियो को देखने के लिए। वीडियो अगर आप लोगों को इन्फॉर्मेशन लगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। तो चले गाइस, तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद, वंदे मातरम।